मशीनों को बंद करने में तुमने देरी की। नैरोबी और पुलिस आ चुकी थी। तुम सुरंग से बचकर निकल पाई क्योंकि बर्लिन वहीं पे रुका। क्या कर रहे हो तुम बर्लिन? किसी को तो यहाँ रहकर उन्हें रोकना होगा ना नैरोबी। नहीं, वो किसी भी वक्त यहाँ आ सकते हैं। हम सब पैसे लेकर साथ निकलने वाले थे। नैरोबी, तुम्ही ने कहा था ना कि हम सेक्सिस्ट हैं। तो खतरे के वक्त हमेशा लेडीज फर्स्ट। I hate you.